ବିରତି ପରେ ସତେଜ ସକାଳକୁ ପୁଣି ଥରେ ସ୍ୱାଗତ। ମୋ ସହିତ ଯୋଡ଼ି ହୋଇଛନ୍ତି ମୋ ସହଯୋଗୀ କମଳାକାନ୍ତ ନାୟକ ଏବଂ ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୟ ହୋଇଛି ଆଜିର ସତେଜ ସକାଳର ଅତିଥିଙ୍କ ସହିତ ଆମେ କଥା ହେବା। ଆଜି ଆମ ସହିତ ଅତିଥି ଅଛନ୍ତି ବାରିପଦାରୁ ମଞ୍ଚ ଆଉ ସିନେମା ଅଭିନେତା ତଥା ନିର୍ଦ୍ଦେଶକ ଶ୍ରୀତ ଧୀର ବସା। ଧୀର ବାବୁ ଆପଣଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ସ୍ୱାଗତ। ଆଜି ଆପଣ ଆମର ସତେଜ ସକାଳର ଅତିଥି। ହକି ଖେଳର ରୋମାଞ୍ଚ ଭିତରେ କିଛିଟା ବିଳମ୍ବ ହୋଇଛି କିନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କ ସହିତ ନିଶ୍ଚିତ ରୂପେ କଥା ହେବୁ। ଜଣେ କଳାକାର ଭାବରେ ଯେଉଁଭଳି ଭାବରେ ଆପଣ ନାଁ କମେଇଛନ୍ତି ଏବଂ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯୁଗରେ ବି ଆପଣ ସଂଘର୍ଷ ଜାରି ରଖିଛନ୍ତି କଳାର ପୂଜାରୀ ଭାବରେ, ପ୍ରଥମେ ଆପଣଙ୍କର ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ନେବାକୁ ଚାହିଁବୁ। ଯେତେବେଳେ କରୋନା କାଳ ଚାଲିଛି ଏବଂ ପୁରା କଳାକାର ଜଗତ ସମସ୍ତେ ବର୍ତ୍ତମାନ, କାରଣ ସିନେମା ରିଲିଜ୍ ହୋଇପାରୁନି, ମଞ୍ଚ ନାଟକ ପ୍ରଦର୍ଶନ ହୋଇପାରୁନି, ସବୁ ଉପରେ କଟକଣା ଲାଗିଛି, ତ ଜଣେ କଳାକାର ଭାବରେ ଜଣେ ନିର୍ଦ୍ଦେଶକ ଭାବରେ ଏଇଟା କେତେ କଷ୍ଟ ଅନୁଭବ ହେଉଛି ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୟରେ? ସଂଘର୍ଷ କରିବାକୁ ପଡ଼ୁଛି କି? ବହୁତ ତ କଷ୍ଟ ଲାଗୁଛି। ତେବେ କିଛି ଦିନ ପାଇଁ ଯେଉଁ ଲକଡାଉନ୍ ଉଠିଥିଲା ଆପଣଙ୍କର ମାର୍ଚ୍ଚ ମାସରେ, ସେହି ସମୟରେ ଆପଣଙ୍କର ସଙ୍ଗୀତ ନାଟକ ଏକାଡେମୀ ତରଫରୁ ଗାନ୍ଧୀ ଯେଉଁ ଆସିଥିଲେ ଓଡ଼ିଶା ତାଙ୍କର 100 ବର୍ଷ ପୂର୍ତ୍ତି ଉପଲକ୍ଷେ 1923 ମସିହାରେ, ତେଣୁ ସେହି ଉପଲକ୍ଷରେ 30ଟି ଜିଲ୍ଲାରେ 30ଟି ନାଟକ, ଗୋଟାଏ ନାଟକ 30ଟି ଜିଲ୍ଲାରେ ହେଇଥିଲା ଏବଂ ତା ଭିତରୁ ମୁଁ ମଧ୍ୟ ବାରିପଦାରେ ସେ ନାଟକଟି କରିଥିଲି। ତାପରେ ତ ପ୍ରାୟ ନାଟକ ସବୁ ବନ୍ଦ ଏବଂ ନାଟକ ନ କରିପାରିବାରୁ ମନ ବହୁତ ଦୁଃଖ ଏବଂ ଆମେ ବହୁତ ମନସ୍ତାପରେ ରହିଛୁ। ଆପଣ ନାଟକରେ ମଞ୍ଚରେ ଅଭିନୟ କରୁଛନ୍ତି, ନିର୍ଦ୍ଦେଶନା ମଧ୍ୟ ଦେଉଛନ୍ତି, ସିନେମାରେ ମଧ୍ୟ ଅଭିନୟ କରିଛନ୍ତି। ସିନେମା ହେଉଛି ସିଧାସଳଖ ଦର୍ଶକଙ୍କୁ ସାମ୍ନା କରିବାର ସୁଯୋଗ ନଥାଏ, କିନ୍ତୁ ମଞ୍ଚରେ ସିଧାସଳଖ ଦର୍ଶକଙ୍କୁ ସାମ୍ନା କରିବାର ସୁଯୋଗ ଥାଏ। ଆପଣଙ୍କୁ କେଉଁଟା ବେଶୀ ଆନନ୍ଦ ଦେଇଥାଏ, ସିନେମାରେ ଅଭିନୟ, ପରଦାରେ ଅଭିନୟ, ନା ସିଧାସଳଖ ମଞ୍ଚ ଉପରେ ଅଭିନୟ କରିବା? ନାଇଁ, ସିଧାସଳଖ ମଞ୍ଚ ଉପରେ ଅଭିନୟ କରିବାଟା ହିଁ ବେଶୀ ଆନନ୍ଦ ଦେଇଥାଏ, କାରଣ ଆମେ ସିଧାସଳଖ ଭାବରେ ଲୋକଙ୍କଠାରୁ ଆମର ସ୍ୱୀକୃତି ପାଇଥାଉ। ନାଟକ ଭଲ ହେଲେ ଆମେ କରତାଳି ପାଇଥାଉ ଏବଂ ନାଟକ ଖରାପ ହେଲେ ଆମେ ଗାଳି ବି ଶୁଣିଥାଉ ଏବଂ ଗାଳି ଶୁଣିଲା ପରେ ଆମେ ନିଜେ ପୁଣି ଥରେ ସଜାଡ଼ିବାକୁ ଚେଷ୍ଟା ମଧ୍ୟ କରିଥାଉ। ତେଣୁ ସିନେମାରେ ଯେଉଁ ଆମେ ଅଭିନୟ କରିଦେଉଛୁ, ଲୋକ ଦେଖିଦେଉଛନ୍ତି, ଚାଲିଯାଉଛନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ମଞ୍ଚରେ ଅଭିନୟ କଲେ ଆମେ ଯେଉଁ ସାଟିସ୍ଫ୍ୟାକ୍ସନ୍ ପାଉଛୁ ସେ ଜିନିଷ ପ୍ରକୃତରେ ସିନେମାରେ ମିଳେ ନାହିଁ। ନିହାତି ମଞ୍ଚ କଥା ଯେତେବେଳେ ଆସେ, ମୁଁ ବି ପିଲାବେଳେ ଅନେକ ଥର ଆମେ ଟିଭି ପର୍ଦ୍ଦାରେ ଦେଖିଛୁ, ଲାଇଭ୍ ମଧ୍ୟ ଦେଖିଛୁ, ତ ମଞ୍ଚ କଥା ଯେତେବେଳେ ଆସେ, ନାଟକ କଥା ଆସେ, ତ ଯେଉଁ ଡାଇଲଗ୍ ଥାଏ ସେଇଟାକୁ ନେଇକି ମନରେ ଟିକିଏ ରୋମାଞ୍ଚ ଥାଏ, କାରଣ ସିଧାସଳଖ ଆମେ ଦେଖିବା ପାଇଁ ମିଳେ, ସେ ଇମୋସ୍ନାଲ୍ ହେଉ ବା କମେଡ଼ି ହେଉ, ତ ଡାଇଲଗ୍କୁ ନେଇକି ସଦାବେଳେ ଚର୍ଚ୍ଚା ଥାଏ, ନାଟକ କଥା କୁହନ୍ତୁ ବା ମଞ୍ଚ କଥା କୁହନ୍ତୁ। ତ ଯେହେତୁ ଆମେ ଆଜି ଆପଣଙ୍କୁ ଆମ ଗହଣରେ ପାଇଛୁ, ତ ମୁଁ ସୁଯୋଗକୁ ହାତ ଛଡ଼ା କରିବିନି, ଆପଣଙ୍କଠୁ ଆଗ ଗୋଟେ ଡାଇଲଗ୍ ଶୁଣିବା ପାଇଁ ଚାହିଁବେ, ଆପଣଙ୍କର ଯେଉଁଟା ପ୍ରିୟ ବା ଆପଣଙ୍କୁ ସଦାବେଳେ ସେଇଟା ମନେ ପକାଏ, ସେମିତି କିଛି ସ୍ମରଣୀୟ ଡାଇଲଗ୍ ଯେଉଁଟା ରହିଛି କି ଆମ ଦର୍ଶକ ପପୁଲାର ଡାଇଲଗ୍ ଗୋଟେ ଆପଣଙ୍କର ଶୁଣନ୍ତୁ। ଡାଇଲଗ୍ ଆପଣ ଦେଖନ୍ତୁ, ମୁଁ ଗୋଟେ ନାଟକ କରୁଥିଲି, ଔରଙ୍ଗଜେବ କରୁଥିଲି ଏବଂ କରୁଛି ମଧ୍ୟ ଏବେ ବି, ଯେଉଁଟାକି ଦୂରଦର୍ଶନରେ ରେକର୍ଡ଼ିଂ ହେଇ ପ୍ରସାରିତ ହୋଇଆସୁଛି, ତା'ର ନାଟ୍ୟକାର ହେଉଛନ୍ତି ପ୍ରତୀକ ଭୌମିକ। ଆଜିକାଲି ଯେମିତି ଆପଣଙ୍କର ଶିକ୍ଷିତ ପିଲାମାନେ କେବଳ ତାଙ୍କର ଫ୍ୟାମିଲି କହିଲେ ନିଜେ ନିଜ ସ୍ତ୍ରୀ ଏବଂ ପିଲା, ବାପା ମା ଭାଇ ଭଉଣୀ ସହିତ କିଛି ସମ୍ପର୍କ ନାହିଁ, ଏବଂ ଯେଉଁଥିପାଇଁ କି ସେଇଟା ଏକ ନାଟକ, ସାମାଜିକ ନାଟକ, କିନ୍ତୁ ତା ନାଟକ ଦିଆହେଇଥିଲା ଔରଙ୍ଗଜେବ, ଯେମିତି ଶାହାଜାହାନଙ୍କୁ ସେ କାରାଗାର ମଧ୍ୟରେ ବନ୍ଦୀ କରି ରଖିଥିଲା, ସେ ନାଟକର ଗୋଟେ ଡାଇଲଗ୍ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଶୁଣାଉଛି। କ୍ରୁଦ୍ଧ ସ୍ଥବିର ଶାହାଜାହାନ ନିଜ ପ୍ରାସାଦରେ କାରାଗାର ମଧ୍ୟରେ ଅତି ଦୁଃଖଦ ଆଉ ନିଃସଙ୍ଗ ଜୀବନଯାପନ କରୁଥିଲେ। ସେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଦିନ କାରାଗାର ମଧ୍ୟରୁ ଯମୁନା ନଦୀର ଆରପଟରେ ଥିବା ତାଜମହଲକୁ ଅନେଇ ଅନେଇ ବସି କାନ୍ଦୁଥିଲେ। ଏମିତି ଦିନକର ଘଟଣା, ଔରଙ୍ଗଜେବର ଅତ୍ୟାଚାରରେ ଅତିଷ୍ଠ ହୋଇ ସେ ପ୍ରଳାପ କରୁଥାନ୍ତି, ମମତାଜ ତମେ କାହିଁକି ଆଗରୁ ଚାଲିଗଲ, ମୋତେ କାହିଁକି ସାଙ୍ଗରେ ନେଲ ନାହିଁ, ତୁମର ପ୍ରାଣୀସ୍ତର ସମ୍ରାଟ ଆଜି ନିଜ ପ୍ରାସାଦରେ ନିଜ କାରାଗାର ମଧ୍ୟରେ ନିଜ ପୁତ୍ର ହାତରେ ବନ୍ଦୀ, ତୁମର ସେହେନ୍ସା ଆଜି ଦୁଇ ମୁଷ୍ଟି ଅନ୍ନ ପାଇଁ ନିଜ ପୁତ୍ର ଉପରେ ନିର୍ଭର କରୁଛି, ଆଉ ମୁଁ
ठीक मते शाहजान ठीक तुम सत्यधिकार तुमको सहस्त्र धिकार तुम पितृत्व को हे पृथ्वीर पुत्र खोल आउ के भी निज पु मानू न खुआई निजे खाइब ना से छाती उपरे पकई पढ़ी राइजर गप कह ना से कांदी उठिले आखिर लुह पोछी दब ना ओठरे हस फुटेबा जाए निजे नीलजक भाया हसब ना से शासन कर उदय अस्त बेत्राघात कर तेब जाने मणीष हे से समस्ते जड़े जड़े शिशु सैतान समस्ते जड़े जड़े औरंगजेब आने को शासन करने को जदि जा तुम प्राण कांदी उठे जदि हृदय कांदी उठे ताल हृदय को भांगी खंड खंड कर दियो जदि आखिरे पानी आसी जाए आखि दुईटा को उपाड़ी नहीं जमुना नदी जल रिक्षेप कर आदि आदि आत्मनाद करने को इच्छा हुए ताले निज हाथ में निज तंटी को चापी धरी निज को श्वास रुद्ध कर दियो नचे नचे तुम अवस्था मध्य ठीक से शाहजान बढ़िया हम बहुत चमत्कार बहुत चमत्कार आपणकर ए संलाप पूरा जीवंत लगुला पूरा जीवंत निश्चित रूपे तबे तो धीरा बसा जिते बड़े ए संलाप गुड़िक जिते बड़े डायलॉग गुड़िक आपण बसिकी कहू जी हाँ नहीं नहीं बसिकी खूब चमत्कार थिला बसिकी मंच ऊपर करले आउ टिके बेटर रहता ना ना निश्चित रूपे मंच ऊपर से सुजोग आम को मिली ना आपणकर डायलॉग सुनिबार किंतु एठी सुनिकी जो भली भाव आम अनुभव करूछु जे मंच ऊपर ये केते चमत्कार हो नथिबो सुत धीरवसा जिते बड़े जो ये जो डायलॉग टी आपण सुनैले जो सलाप आपण सुनैले जे इमोशन ता भितरे भरी रही थिला आखिर लुह आसी जाउथला आपणकर ये को कहिला बेलकु ये कौन जो सिचुएशन सहित इमोशन टा आपे आपे चली आसे ना आणवा को पड़े ना ना से आपणकर प्रकृत में आप गोटे चरित्र भितर पशिगले ही से इमोशन टा आसीब आपन जदि चरित्र भितर को जाई न पारिबे ताले इमोशन आसीबनी किंबा आखिरे पानी भी आसीबो नाही नियति सर आपन जमते को अभिनय कला बेलू चरित्र भितर हजि जावाक पड़े हजि जावाक पड़े ही आपण ये सब फिलिंगस आपन को आसीबो एवं आपण इंती जीवंत अभिनय करि परिबे सर आपण एटा गोटे इमोशनल डायलॉग कहले किंतु आपणकर पसंद कौन इमोशनल ना कॉमेडी करिया पय पसंद करंती ना चरित्र अभिनय आपण को अधिक कलाकार हिसाब रे कोटा प्राय मु पसंद नै कॉमेडी तो प्राय कलाकार हिसाब रे कॉमेडी तो प्राय मु पसंद करेनी आज्ञा आ तबे मु बेसी ए जो इमोशनल चरित्र करे एवं नेगेटिव कैरेक्टर भी करी जोटा जदि आपण पाखे मोर गोटे क्लीप जा देखिए दूरदर्शन में पार्थ नाटक गोटे क्लीप से देखले आपड़ा डायलॉग भी जापर सर मोर मन देखिए बड़ बाबा बड़ आरंभ सर ये मोर मन में गोटे प्रश्न आसतु आप मंच कथा नाटक कथ आसुच्छी तो जितेबले रेडियो रे मध्य नाटक परिवेषण करा जाए बा आमे सुणु तो आमको लगे आमे से पहुँची जाइ रेडियो रे खास करी मु जितेबले सुनी मते लगे मु भी से नाटक माने जहाँ चरित्र बा जहाँ माने मु विजुअलाइज करी पारे तो आपण मोठो अधिक विषय कहीपरिबे जे जितेबले रेडियो रे मध्य नाटक परिवेषण करा जाए तार केमिति अभिज्ञता आपण सेमती किछि अभिज्ञता हासिल करथिवे निहाती भाबरे हां मु तो 1982 मसीहार ऑल इंडिया रेडियो स्टेशन कटक जड़े शिक्षित कलाकार प्राय 30 ऊर्ध नाटक करी सीधा सड़क बी हाई पाई आपणकर ग्रेड सीधा सड़क जोटा जड़े 5 वर्ष पाइबा कथा अनेक नाटक करी शुणी भी तेणु अभिज्ञता रही प्रकृत सेतेबले आम जो आक्टिंग करुचु आम भावु सी भी जमी मंच पर आम अभिनय करुच्छू तेब जा आप लोक पहुँची पारे जे प्रकृत से नाटक टी देखुं एवं लोक मैंने अच्छा जे आकाशवाणी कथा कहतु लोक अपेक्षा कर रुहति नाटक केत आसबे भी देखी मन ध्यान दे शुणु था से जो कनेक्ट कनेक्ट कर जो मैंने श्रोता सहित से गोटे बहुत बड़ कथ हाँ हाँ सेटा विजुअलाइज करिवे काहे कि ना आमे जेते स्टूडियो रे एक्टिंग करूचू रेडियो रेडियो पई
आम से अनुभव करय करूँ जहाद्वारा श्रोता मैंने अनुभव करती भिजुआलाइज करती प्रकृत से नाटक टी देखुं सी तो धीर बर्षा वर्तमान जो भाई भाव में जुगर परिवर्तन आसुची एवं आगामी पीढ़ीर जो नुआ पीढ़ी रही चाहिदार परिवर्तन आसुची मनोरंजन नुआ नुआ दिग सामना को आसुची नुआ नुआ माध्यम सामना को आसुची वर्तमान ओटीटी जो भाई भाव में चाहिदा बढ़ी यूट्यूब रिलीज सिनेमा एवं एभली स्थिति रे डिजिटल जुगरे मंच नाटक जो लोकप्रियता से कौन उणा हो कि से कौन कमी आसी कि ना धीरे धीरे जुग सहित परिवर्तन लोकंर मनोरंजन चाहिदा मनोरंजन तरीका नहीं तो मो मतरे किसी परिवर्तन ही नहीं कहीं ना एबे भी नाटक को भल पाता नाटक प्रति डेडिकेटेड थिबा बहुत लोक ओडिसा रे अछंती से माने नाटक को बचाई रखिछंती आपणकर आगामी युवक युवपीढ़ी जो किसी युवपीढ़ी नाटक करने आगे आसुंती किंतु डिजिटल युगरे बहुत पिला आपणकर यूट्यूब को धरिकी मातिछंती एवं प्राय मंच को गुरुत्व नदे टीवी सीरीयल बा सिनेमा प्रति आग्रही होउछंती किंतु मंच नाटक उन्नति रही जिते दिन पर आम भाया लोक रही निश्चित भाव नाटक के बंद हम ना ये चालू रही निश्चित रूपे तार स्वाद भिन्न तार मजा भिन्न एवं सी भिन्न धरण मनोरंजन दे था जोटा कि डिजिटल प्लाटफर्म मिलना सिनेमारे मिलना कि टी परदार आम पाइबा जोटा कि सीधा सड़क मंच नाटक आम पाइपर आगुक श्री धीर बसा सहित कथा अनुभूति आम शुणा कारण राज्यर जड़े चर्चित कलाकार सी खासकर मंच नाटक क्षेत्र में अनेक प्रशंसा साउंटी कि समय हो गए छोट विरति नहीं जावा खूब शीघ्र फेर सतेज सका विरति पर स्वागत आम सहित अच्छा वरिष्ठ मंच तथा सिनेमा अभिनेता तथा निर्देशक सीत धीर बसा बारिपदर आम सहित जोड़ी होती सीत धीर बसा आप आसवाकू चाहबू जे आज पर्यंत जिते मंच नाटक आपण अभिनय करोटा सबुठ आपण जीवन श्रेष्ठ नाटक बोली आप विचार करती जोटार कि आपण को सबुठ अधिक प्रशंसा मिली जोटा कि अभिनय करने आप सब मन बढ़ाती देखु मु गोटे नाटक करी कॉलेज रे पढ़ला बेले कॉलेज रे फर्स्ट इयर रे पढ़ु थाए रमेश पाणिग्राही गोटे नाटक थिला मु आंभे ओ आंभे माने से नाटक रे मु गोटे अर्ध पागल प्रोफेसर रोल करी जी कि सब गोटे बिलई पाखे रखुले से बिलई सहित से मन को मन कथबार्ता करुले मो मन को गोटे आईडिया आसला जे मु कंडे बिले टेने कहीं अभिनय करी तेणु सतकु सत मु गोटे बिलई पाली एवं ताकु ट्रेंड करी मंच अभिनय कली ताकु सांगे रे नेकी कली से बहुत मत रामपुड़ी दाबुड़ी एवं से नाटक प्रथम नाटक मोर थिला कॉलेज रे अन्य तो पिला बेले अनेक नाटक करी किंतु कॉलेज करियर से मोर गोटे प्रथम नाटक थिला एवं से नाटक रे मो अभिनय रे मुग्ध हो जे मुख्य अतिथि आसते से दर्शकों गैलेरी दि मेन विथ द कैट दि मेन विथ द कैट इज द बेस्ट एक्टर कही कही मत आई पकई मो जीवन नाटक कहार स्पृह आसला मुझे के पक्ष को फेरी पाए फेरी पारि एवं यहाँ गोटे मो जीवन बहुत बड़ अभुला स्मृति ही रही जाए सर से जो स्मृति कथा कहले से दिन किसी डायलग मन अच्छे कि कारण निहत भाव में लोक रियाक्शन तो देखला भाई थी कारण जीव जीवंता बिलई को आप नाटक से नाटक बहुत से नाटक प्राय आपणकर पढ़ुली से सतुरी मसीह तेणु मत पचास वर्ष तर सलाप मन नाटक निश्चित रूपे नाटक मन अच्छी कि नाटक डायलॉग प्राय आ मन ना सर आउ गोटे कथा जो आम देखुल विजय महांति सहित आपंक फटो देखुल आपण निर्देशन अनेक अभिनय करी तो
से निजे जन लेजेंडरी एक्टर तो किभली थिला तांको सहित कौन से मेमोरी रही खास कि कथा अच्छे एवं मन पड़े एवं जो तांको सहित आप जो समय बीते आपण जीवन में कमी कौन प्रभाव पकड़ा देखो तो विजय महांती विजय भाई मोटू दु वर्ष बड़े भी आम अंतरंग बंधु थी 1982 मसीहार से जो नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा पास कर बारीपदा पहुँचिले आम जुगेच्छा नाट्य अनुष्ठान गढ़िलु एवं आप विश्वास करेनि आम गोटाए वर्ष एगारोटी नाटक करूँ से आम बारीपदार ऑडिटोरियम सुविधा नाला सेवा संघ हल जोटा गोटे 20 फुट लंब 20 फुट ओसार हलटे थी दर्शक बसुले मैंने खोला आकाश तले से आम प्रथम आरंभ करूँ विजय भाई जो करते कि हिंदी नाटक रूपांतर करें एवं बेंगली नाटक करते प्रथम नाटक थिला किसी एक फूल लो किसी एक फूल का नाम लो जहाँ थी कि कौन से एक फूल ना नियो एवं द्वितीय नाटक थिला हिंदी रूपांतर सूर की अंतिम किरण से पहली किरण तक सूर्यास्त रु सूर्योदय पर्यंत से नाटक रे मु अभिनय करथिली महामंत्री भूमिका रे किंतु विजय भाई अभिनय करथुले राजा जो राजा अक्का भूमिका रे एवं से जो नाटक रे से अभिनय करथिले सेठ मते बहुत प्रेरणा मिलिथिला से जो गोटे अभिनय करो डायलग कही से नाटक से नाटक से डायलग शुणी समस्त लोम टाकरी उठाला से नाटक डायलगटी कह इच्छा करी से जड़े नपुंसक राजा पांच वर्ष बीती जाइले भी पिलापिली जेहेतु है नहीं मंत्रिपरिषद घोषणा माने नियम अनुजाई स्त्री जापर जड़े पर उपपति ग्रहण करने महामंत्री पाखे जड़े दासी को छाड़ जाइंट अति सुंदर दासी तेणु से दासी को अनई अन कहते केते सुंदर तुम्हें मधुभरा आखि मधुभरा आखि उन्माद चेहरा किंतु तुम स्वामी बेस निश्चिंत कारण तुम्हें मो पाखे अच दुनिया कौन सी युवती मत डर कौन सी कारण ना जे मो बाहुबंधन भितर हजिगला सीए सुरक्षित जी मो आखि को भल लगला सीए सुरक्षित जी मो शज्ञा को आसला सीए भी सुरक्षित दुनिया ये एक पूर्व अनुभूति मोपाई संपूर्ण अजणा साहित्यर केते ग्रंथ धर्मशास्त्र बांबय ये बलात्कार भोगविलास कोणार्क खदित नग्न मूर्ति मान मोपाई केवल एक परिराहीर गल्प एमती बहुत सुंदर थिला डायलॉग सेटा बहुत भल लगी मत विजय भाई निर्देशन तो बहुत नाटक मुझे और सी मोर नाट्य गुरु एंटू से ही मत निर्देशक सजाई एवं निर्देशक मुकरी प्रेरणा होती तो आप जानते एजावत प्राय मु बहुत गुड़ाए नाटक मानने 150 ऊर्ध नाटक अभिनय करने सहित 100 ऊर्ध नाटक निर्देशना दे सारे सीधे बसा विजय महांती कथा जिते बहुते विजय महांती सहित किसी खास से भाई आपणकर अनुभूति किसी सेमती आप बांटा को चाहिए जोटा कि आपड़ के भी भूली पारे एवं विजय महांती कथा मन पड़े ही से कथा आपणकर मन पड़े सेमती किसी खास अनुभूति आप बांटा को चाहिए दर्शक मान सहित हाँ खास अनुभूति अच्छी मैंने देखु विजय भाई जो पढ़ुले एन एच रे पढ़ा समय बोधे स्त्री मछे आसे बारिपदा छुट्टे आसता कहले चलो आम जीवा ऑल इंडिया ड्रामा कंपटीशन इलाहाबाद को जीवा गोटे निजर लेखा नाटक हिपी जिम उपरे हिपी जिम कहले से जो मैंने पिला सब लंबा लंबा बाल रखुले चुट्टी आउ निश दाढ़ी बल बटम पैंट एमती हिपी उपरे से नाटकटी थी आम इलाहाबाद नाटक करने को जाऊ रिहर्सल पर आम बजार बुलवाक बाहर आप विश्वास करेंगे हठात 100 रु 150 लोक आमको घेरीगले आउ हिपी बाल कटवा बोले चित्कार कर आरंभ करदे आम पूरा नर्भस काले जदि सेमती अवस्था को आसो तेल आम नाटक केमती करूँ जहाँ विजय भाई ना हिंदी में बुझासुझा कले ना आम नाटक करने को आसचु एवं से बुझीगले आम रक्षा पाईल ये तो थिला गोटाए अनुभूति विजय भाई सांगे सेतर आम बाहुड़ा जरा आरंभ होता खड़गपुर पर्यंत आम जावासार कनसेसन हो जाता टिकेट तेणु असुविधा नाला कितु आप विश्वास करेंगे जो खड़गपुर पर्यंत इलाहाबाद जाणी
दुई दिन जाणी फेरला बेलू आम पाखे क्या पाखे टाटाए भी न थाए आम दुई दिन काल उपवास रही आसी बारीपदा पहुँचलु एवं ये डेडिकेशन विजय भाईर थी एवं आम को मैं सामिल करते ये कथा मुझे केवि भूल पारे डेडिकेशन निश्चित रूप रही शेष खाली आप जानक चाहिए ए आपणकर किसी डॉक्यूमेंट्री किसी टेलीफिल्म आपरी करपणकर वर्तमान कौन रही आग को आसवाक अच्छी कौ नाटक कौ शॉर्ट फिल्म बा डॉक्यूमेंट्री से संपर्क किसी सूचना देवे। हाँ मु एक्चुअली आई एम इंपैनल प्रोड्यूसर डायरेक्टर ऑफ नेशनल टीवी दिल्ली 1975 मसीह मु गोटे हिंदी टेलीफिल्म करी रिश्ता आपणकर गोटे घंटार फिल्म सेटा थिला तापरे मु तो मु बैंक चाकरी करूँ तेणु मते सुजोग मिल ना मान समय मिल ना मु 2000 मसीह स्वेच्छाकृत अवसर नाला विभिन्न गवर्नमेंट डिपार्टमेंट अनेक गुड़ाए टेलीफिल्म प्राय 15-16 टेलीफिल्म करमती एनिमल हस्बेंडरी फिशरीज डिपार्टमेंट आपणकर एड सेल एवं बर्तमान प्राय एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट गुड़ाए डॉक्यूमेंट्री फिल्म करुच्छी प्योर डॉक्यूमेंट्री जो गुड़ाक धान उपरे मुग बिरी उपरे एवं मोर एवं रिसेंटली मु मिलेट मिशन उपरे गोटे करी डॉक्यूमेंट्री फिल्म एवं ताकु मु कंप्लीट करके देली एवं ए वर्ष मध्ये मिलेट मिशन उपरे करी डॉक्यूमेंटेशन फिल्म एवं ए तो मंच खुली जाइछि किंतु जेहेतु हमर बारीपदार ऑडिटोरियम टी ठीक भावरे पर्यंत रिनोवेट हो पारि नै तेनो मु अपेक्षा करिछि जे सीटा ठीक हेला परे नाटक करिवार मंचस्थ करी ता छड़ा मु तीनोटी सिनोप्सिस सौम्यरंजन पट्टनायक पाखरे देइछि तांकर जो 15 लाख टंका आजिकल जो फिल्म सब हो से फिल्म पे तीनोटी सिनोप्सिस देइछि से जदि सेथिरे स्वीकृति प्रदान करती ताले तांकर जो टीवी अछि से टीवी चैनल पे मु टेलीफिल्म करि पारे यही मोर भविष्य योजना रही। बहुत बहुत धन्यवाद देवाक चाहिए श्रीयुक्त धीर अवस्था आम सहित आप जोड़ी हेले आपणकर अनुभूति आप बांटिले डायलॉग आप चमत्कार डायलॉग दर्शक मानक शुणाइले आम आशा करवा जे आपणकर सफलतार यात्रा आग को जारी हो भाव आप दर्शक मानक मनोरंजन बांटु था हसौ था कंदौ था अभिनय दुनिया अभिनय अभिनेता भाव में निर्देशक भाव में आपणकर सफलता आग को आहरी चलू। बहुत बहुत धन्यवाद श्रीयुक्त धीर बसा तम सहित आज अतिथि थे मंच निर्देशक तथा अभिनेता धीर बसा बारीपदर आम सहित जोड़ी होते आगामी आसंता काली आम पुणी आउ जड़े अतिथि सहित सतेज सका पुणी फेरबू आज समय हो जाए कमलाकांत आ शक्ति साई को विदाय दिंतु नमस्कार।